बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद। दोस्तों, इस वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं जिसका टॉपिक है जानवरों में मौसमी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार का देसी इलाज। दोस्तों, आजकल मौसम की शिद्दत की वजह से आपको पता है कि मौसमी असरात नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की शक्ल में ज़ाहिर होते हैं। यह नज़ला खांसी जानवरों में स्ट्रेस का बायस बनते हैं, जिसकी वजह से इनकी गोश्त और दूध की पैदावार कम हो जाती है। इन मौसमी असरात बीमारियों का एक बहुत आसान नुस्खे से हल किया जा सकता है। आज मैं वो नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगा। तो आपसे गुजारिश है कि आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। और इसके अलावा आपसे यही गुजारिश है कि आप वीडियो को पूरी डिटेल के साथ देखा करें। एंड पे आपको बताया जाता है कि आपने कौन से जानवरों को ये नुस्खा देना है, प्रेग्नेंट को देना है या नहीं, और कितनी मिकदार में लेना है। तो कुछ दोस्त वीडियो को बुरा नहीं देखते, इसमें कुछ एहतियाती तदबीर होती हैं जो कि बहुत ज़रूरी होती हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखा करें। इसका तरीका बनाने का मैं आपको बताता हूँ और किस तरह इस्तेमाल करना है और इसमें क्या एहतियात करनी है। तो दोस्तों, चलते हैं अज्जा की तरफ। अज्जा में आपने 4 चीज़ें लेनी है, जिसमें मुलट्ठी, गुड़, गंदम का आटा और कुकिंग ऑयल। इसमें आपको मैं मकदार बताता हूँ, नुस्खे को बनाना कैसे है आपको बताता हूँ। दोस्तों, मुलट्ठी का आपको पता है कुदरत का एक बेहतरीन तोहफ़ा है, जिसके बेशुमार फ़वाइद हैं। ये उज़राती निज़ाम को ठीक करती है। इसमें काफ़ी सारे विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं, जानवरों को ताकतवर बनाते हैं। गुड़ में इनकी कुदरत मुदाफ़त को बढ़ाते हैं। ये जहरीले मादा के असरात को ख़त्म करते हैं, गले के दर्द और खराश को दूर करती हैं। ये मुलट्ठी बलगम को खारिज करती है और गले की सोजिश को कम करती है। दोस्तों, मुलट्ठी आपने 50 ग्राम लेनी है, गुड़ 100 ग्राम, गंदम का आटा 100 ग्राम और कुकिंग ऑयल हस्बे ज़रूरत। अब आपको बताते हैं कि ये बनाना कैसे है। आपने ऑयल में आटे को भून लेना है। इसके बाद मुलट्ठी और गुड़ डाल लेना है। मुलट्ठी और गुड़ डालने के बाद अच्छी तरह भून लेना है। तो जब ये चीज़ें भूनेंगे तो ये आपके पास हलवा सा तैयार हो जाएगा और इसको आपने उतार लेना है और नीम गर्म करके जानवर को 3 दिन खिलाना है। ये जो आपको खुराक बताई गई है ये 1 दिन की है। ये इतनी खुराक चारे के बाद आपने खिलानी है। जो आपके 3 माह के प्रेग्नेंट जानवर है उनको आपने नहीं देनी, और जो आखिरी 2-3 महीने ले रहे हों सूने में, उनको भी आपने ये नहीं देनी। एहतियात इलाज से बेहतर है, इसलिए अपने जानवरों को सर्दी से महफूज रखा करें। जगहों को खुश्क रखें और पानी की कमी हरगिज़ ना होने दें। अपने जानवरों का भी अपने बच्चों की तरह ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपको और आपके बच्चों को सेहत दे, आमीन। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।